कि भाई क्या होगा अगर हम एक टेबल फैन ले, उसके ऊपर तीनों पंखुड़ियों के ऊपर अनार लगा दे और फिर उन दोनों चीजों को एक साथ चला दे। तो इसमें सोचना क्या है यार। तो ये रहा टेबल फैन और इसकी पंखुड़ियों पर हमने लगा दी है 3 अनार। तो इन दोनों को एक साथ चलाते हैं और फिर आप खुद ही देख लो कि क्या होता है। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ।